नमस्कार, मैं डॉक्टर ए.के. सिन्हा, आनंद होम्यो क्लिनिक में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मौसम के परिवर्तन या कहीं आने-जाने या फिर किसी खास चीज़ से हमें बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है और यह परेशानी इतनी ज़्यादा हो जाती है कि हम उसे बर्दाश्त नहीं कर पाते, परेशान हो जाते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। दोस्त, वह बीमारी है छींक आना। जैसे ही मौसम चेंज होगा या कहीं सफ़र में होंगे, कहीं जाएंगे या किसी खास चीज़ से हमें संपर्क होगा और हमें छींक आनी स्टार्ट हो जाएगी। इस छींक इतनी ज़बरदस्त होती है कि हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। अब हम थोड़ा सा समझते हैं कि यह छींक आती क्यों है। तो छींक आना एक प्रक्रिया है जिसमें हमारा शरीर कि नाक और गले में अगर कोई बाहरी पदार्थ फंस जाते हैं तो उसे बाहर निकालती है। यह एक अनैच्छिक क्रिया है जिस क्रिया में हमारी कोई इच्छा नहीं होते हुए भी यह प्रक्रिया होते रहती है। यह छींक हमें कब आएगी, इसके कुछ कारण हैं। ऐसे तो इसके कॉज को हम लोग समझ नहीं पाते हैं, फिर भी कुछ कारण हैं जिस पर हम बात करेंगे। और वह है, सबसे पहले अगर हमें फ्लू या इन्फ्लुएंजा की बीमारी हो जाएगी तो हमें छींक आना स्टार्ट हो जाएगा। हमें ठंड लग जाएगी तो हमें छींक आना स्टार्ट हो जाएगा। हम कहीं डस्ट वाले जगह पर चले जाएंगे जहाँ धूल कण की मात्रा ज़्यादा होगी तो छींक आना स्टार्ट हो जाएगा। अगर हम जहाँ मसाला पीसी जाती है या मसाला को तला जाता है उस जगह पर अगर हम चले जाते हैं तो हमें छींक आनी स्टार्ट हो जाती है। ये कुछ सामान्य कारण हैं जहाँ हमें छींक आती है। ये छींक आना स्वाभाविक क्रिया है, लेकिन जब यह छींक हमें लगातार आती रहती है और कुछ दिनों तक रहती है तब फिर हमें इसके इलाज की ज़रूरत पड़ती है। और इसके इलाज के सबसे बेहतर तरीका है होम्योपैथ। और आप होम्योपैथ की दवा लेते हैं तो बिना साइड इफेक्ट, बिना किसी त्रुटि के आपको जड़ से यह बीमारी ठीक हो जाती है। अब हम बात कर लेते हैं कि वह दवा कौन कौन सी है। तो पहली दवा है नक्स भूमिका। नक्स भूमिका यह छींक की मुख्य दवा है जो ठंडी हवा में जुकाम, नाक बंद हो जाते हैं और दिन के समय जुकाम बढ़ता है लेकिन रात के समय जुकाम सूख जाता है। ऐसे अगर सिम्टम आपको ऐसा रोग लक्षण मिले तो नक्स भूमिका 30 नंबर 2-2 बूंद दिन में 3 बार दें। एक आध हफ्ता में आपकी छींक आने की बीमारी जड़ से खत्म हो जाएगी। अगली दवा है इलियम सिप्पा। गर्म कमरे में हम जैसे ही जाते हैं हमारी छींक आना स्टार्ट हो जाता है। जुकाम के समय अगर मुझे छींक बार बार आ रही है तो हमारे आँख और नाक से पानी गिरना स्टार्ट हो जाता है। अगर इस तरह के लक्षण हमें मिलते हैं तो हम इलियम सिप्पा 30 नंबर 2-2 बूंद दिन में 3 बार लें। कुछ दिनों में छींक आने की बीमारी जड़ से खत्म हो जाएगी। अगली दवा है आर्सेनिक। जैसे ही हम ठंडे कमरा में प्रवेश करते हैं छींक आना स्टार्ट हो जाता है और गर्म कमरे में जाते हैं तो छींक आना बंद हो जाता है। अगर इस तरह के सिम्टम हमको मिलता है, इस तरह के रोग लक्षण मिलते हैं तो हम आर्सेनिक 30 नंबर 2-2 बूंद दिन में 3 बार लें, बीमारी जड़ से ठीक हो जाएगी। अगली दवा है सीपिया। सुबह उठते ही बिस्तर से जैसे ही हम उठे और छींकना स्टार्ट हो जाता है। यह छींक लगातार आती रहती है। जब मौसम बदलता है तब यह छींक ज़्यादा परेशान करती है और जब छींक आती है उस समय हम प्यास बिल्कुल नहीं होता है। उस स्थिति में हम सीपिया 30 नंबर 2-2 बूंद दिन में 3 बार लें, बीमारी जड़ से ठीक हो जाएगी। अगली दवा है सेंगुनेरिया नाइट्रेट। सेंगुनेरिया नाइट्रेट के रोगी में जो रोग लक्षण देखने को मिलता है वह 5-5 मिनट पर, 4-4 मिनट पर छींकना स्टार्ट कर देता है और लगातार छींकते जाता है। और इसका एक और पिकुलियर सिम्टम है, विशेष लक्षण है कि इसके मरीज को दाहिने नाक से ही पानी गिरता है, बाएं नाक बिल्कुल सूखा रहता है। तो ऐसा अगर रोग लक्षण मिलता है तो हम उस पेशेंट को सेंगुनेरिया नाइट्रेट 30 नंबर दिन में 3 बार देंगे, बीमारी जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्त, इसके बाद हम एक बायोकेमिक दवा
जो 2 बायोकेमिक दवा है उस पर बात करेंगे, और वह दोनों बायोकेमिक दवा है नेट्रम म्यूर और नेट्रम सल्फ। इसे 6x में लाएंगे बायोकेमिक, और 2-2 गोली दोनों दवा को मिला लेंगे और गर्म पानी के साथ दिन में 2 बार लेंगे, या सिविरिटी के हिसाब से अगर छींक ज़्यादा आ रही है तो 3 बार लेंगे। 2-2 गोली मिला के 3 बार लेंगे गर्म पानी के साथ, बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्त, यह वीडियो आपके फ़ायदे के लिए है। अगर आप मुझसे इलाज करवाना चाहते हैं तो आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद।